हेलो गाइस, कैसे हो आप। आज हमारे पास आई है वॉशिंग मशीन रिपेयर होने के लिए। चलिए इसको देखते हैं। यहाँ पर ये इसका जो ड्रायर है और जो वॉशर है वो दोनों ही काम नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर ये ड्रायर भी काम नहीं कर रहा है इसका। चलिए एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ मैं। यहाँ पर मैंने पावर दे दिया इसको 220 वोल्ट्स, ठीक है। यहाँ पर इसको स्ट्रॉन्ग पे कर लेता हूँ मैं और यहाँ पर ये काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर सिर्फ वाइब्रेशन की साउंड आ रही है पर ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। और यहाँ पर भी अगर चेक कर लेते हैं ड्रायर को भी, इसको भी हम सेट कर लेते हैं। यहाँ पर भी ये काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर भी वाइब्रेशन की साउंड आ रही है पर ये काम नहीं कर रहा है। चलिए इसके बैक कवर को खोल के देखते हैं क्या दिक्कत है, कैपेसिटर की दिक्कत है या फिर मोटर ख़राब है, उसको हम चेक कर लेते हैं। ये इसका बैक कवर है, इसको खोल लेते हैं। गैस मैंने इसका बैक कवर खोल लिया है। एक बार इसका लीकेज करंट चेक कर लेते हैं। इसको ऑन कर देते हैं ऊपर से। उसके बाद इसको हम हाथ लगाएंगे ना तो बहुत ज़ोर का करंट लग सकता है, क्योंकि ज़्यादातर वॉशिंग मशीन की मोटर में लीकेज करंट हो जाता है, क्योंकि मोटर की जो अंदर का इंसुलेशन होता है लोड की वजह से वो ख़राब हो जाता है, इसलिए प्रॉब्लम आती है। बर्नआउट होके वो दिक्कत आ जाती है। तो यहाँ पर हम चेक कर लेंगे एक बार। यहाँ पर इसमें देखो कितने ज़ोर से करंट आ रहा है, ठीक है। तो ये फेक करंट भी हो सकता है वैसे, लेकिन ये लीकेज करंट ही है, काफ़ी तेज़ आ रहा है। क्योंकि गैस यहाँ पर ये मोटर मेरे को जाम लग रही है, तो उसको मैं एक बार फ्री कर लेता हूँ ऐसे घुमा के। यहाँ पर ऐसे घुमा के फ्री कर लेता हूँ और इसकी बेल्ट भी चेक कर लेता हूँ, ये लूज़ तो नहीं है। तो बेल्ट बिल्कुल टाइट है और ऐसे घुमा लेता हूँ। उसके बाद मैं नीचे से इसके तेल डाल दूँगा, मोबाइल ऑयल, तो ये प्रॉपर तरीके से फ्री हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें, ठीक है। तो एक बार हम चला के देखते हैं अब, ठीक है। ऐसे ये हो चुका है। एक बार इसको ऑन करते हैं, फिर आपको दिखाता हूँ मैं क्या हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर तो ये वाली मोटर सही हो चुकी है, इसमें हम तेल डाल देंगे। 5-6 साल से ये वॉशिंग मशीन काम कर रही है, तो उसकी मोटर भी काफ़ी ज़्यादा पुरानी है दोनों ही। तो फिलहाल मेरी वाली मोटर मेरे को ठीक लग रही है, इसका टॉर्क भी ठीक लग रहा है। एक बार गाइस इसको डिफरेंट मोड पे चेक कर लेते हैं, ताकि इसके जो रोटरी स्विच है उसको पता चल जाए ख़राब तो नहीं है ये। गैस तो यहाँ पर इसका रोटरी स्विच एकदम प्रॉपर्ली काम कर रहा है डिफरेंट मोड पे। तो यहाँ पर चलिए इसके ड्रायर को चेक कर लेते हैं। इसको मैं हाथ से घुमा लेता हूँ ऊपर से, तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। तो यहाँ पर गैस आप देख सकते हो ये अपनी फुल स्पीड में नहीं घूम रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है एक तो, और काफ़ी कम स्पीड है। मतलब कि मोटर भी ख़राब हो सकती है या फिर जो कैपेसिटर है वो भी ख़राब हो सकता है, वो इसको एक तरह से स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड नहीं कर रहा है, इसलिए भी दिक्कत हो सकती है। गाइस तो यहाँ पर इसका डायग्राम ये रहा, 2 मोटर कुछ ऐसे कनेक्ट है कैपेसिटर के साथ और कंट्रोलर और टाइमर के साथ, ठीक है। गाइस यहाँ पर हम दोनों मोटर का कॉन्सेप्ट समझते हैं कि इनकी वायरिंग कैसे हुई है। तो यहाँ पर जो मोटर होती है उसमें 2 कॉइल्स होते हैं, एक स्टार्टिंग कॉइल होती है, एक रनिंग कॉइल होती है, और दोनों के एक एंड को लेके हम कॉमन वायर बनाते हैं और उसमें हम न्यूट्रल देते हैं। उसके बाद जो 2 वायर बचते हैं, एक स्टार्टिंग और एक रनिंग। अगर हम फेस को रनिंग में लगाते हैं तो उस केस में हमारी जो मोटर है वो क्लॉकवाइज रोटेट करती है। अगर हम उसको स्टार्टिंग में लगाते हैं तो हमारी मोटर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट। गाइस यहाँ पर जो वॉशिंग मोटर होती है उसमें हमें ये दोनों प्रोसेस साइमल्टेनियसली रन करवाने पड़ते हैं, मतलब कि क्लॉकवाइज भी एंटी क्लॉकवाइज भी, विद द हेल्प ऑफ कंट्रोलर का यूज़ करते हैं, जो कि हमारी जो फेस की जो सप्लाई है उसको शिफ्ट करता है, कभी रनिंग पे, कभी स्टार्टिंग में, कभी रनिंग पे, कभी स्टार्टिंग पे। तो ऐसे हमारी जो वॉशर की मोटर है वो काम करती है। और वहीं गाइस हमारी जो ड्रायर की मोटर होती है वो एक ही स्पीड पर काम करती है, चाहे क्लॉकवाइज चलाओ चाहे एंटी क्लॉकवाइज चलाओ। अगर क्लॉकवाइज चलाओगे तो रनिंग के वायर को फेस में कनेक्ट करना होगा, तुम्हारी मोटर जो क्लॉकवाइज चलेगी, और स्टार्टिंग में कनेक्ट करोगे फेस के वायर को तो हमारी मोटर एंटी क्लॉकवाइज चलेगी। और बीच में गाइस हम टाइमर स्विचेस लगा देते हैं, जिससे हम इसके टाइम को 15 मिनट पे सेट कर सकते हैं, 5 मिनट पे सेट कर सकते हैं। तो गाइस ऐसा ये सिंपल सा प्रोसेस है, ऐसे कुछ मोटर काम करती है। चलिए हम अब समझ लेते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। गाइस यहाँ पर इसकी जो वॉशर की मोटर है वो तो ठीक लग रही है मेरे को, पर जो इसकी ड्रायर की मोटर है उसमें मेरे को प्रॉब्लम लग रही है, या फिर कैपेसिटर में दिक्कत हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, जो वॉशर मशीन में जो कैपेसिटर लग रहा है उसको हम चेंज कर देंगे, उसके कनेक्टर को इंटरचेंज कर देंगे ड्रायर की मोटर के साथ। उसके बाद देखते हैं कि ड्रायर की मोटर कितनी स्पीड में चल रही है और टॉर्क क्या है उसका, उसको हम चेक करते हैं। गाइस ये वाला ड्रायर मोटर कनेक्टर तो पहले यहाँ पर ये ऐसे लगा था इस वाले कैपेसिटर के साथ, तो इसको हम चेंज कर देंगे वॉशर के कैपेसिटर के साथ। तो इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे कुछ ऐसे,
तो इस केस में कुछ होगा नहीं, मोटर में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि मोटर दोनों एक ही स्पेक्स की हैं, एक ही वोल्टेज की हैं, और पावर भी एक ही, टॉर्क भी एक ही है, और कनेक्शन भी सेम ही है। बस मोटर क्लॉकवाइज चलेगी, एक बार एंटी क्लॉकवाइज चलेगी, ठीक है। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं ऊपर से अब क्या इसमें दिक्कत है। तो यहाँ पर इसको हम ऑन करके देखते हैं। अब यहाँ से हम चालू करते हैं, इसको यहाँ से चालू होगा। तो यहाँ से मैंने चालू कर दिया गाइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो जब क्लॉकवाइज चलती है तो इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, और एंटी क्लॉकवाइज चलती है तो थोड़े में रुक जाती है। मतलब कि जो इसकी स्टार्टिंग कॉइल है वो उड़ चुकी है, मतलब कि बर्नआउट हो चुकी है, पर जो इसकी रनिंग कॉइल है वो ठीक है, ठीक है। तो समझ आ गया कि इसमें मोटर में दिक्कत है। इसकी मोटर को हम खोलते हैं गाइस। यहाँ पर आप मोटर को सीरीज लैब में चेक कर सकते हो या फिर मल्टीमीटर चेक कर सकते हो। मैंने मल्टीमीटर चेक कर लिया है, बॉडी अर्थ आ रहा है और रेजिस्टेंस भी ठीक नहीं आ रहा है, पर उसकी जो वॉशर की मोटर है वो ठीक है, एकदम प्रॉपरली ठीक है, कोई करंट नहीं है और रेजिस्टेंस भी ठीक है, उसमें बॉडी अर्थ नहीं है उसमें। चलिए इसको हम खोल लेते हैं फटाफट से, फिर आपको दिखाता हूँ मैं। गाइस यहाँ पर मैंने सभी कनेक्टर को रिलीज़ कर लिया है। यहाँ पर साइड में एक ड्रेन कनेक्टर लगा हुआ है, इसको भी मैं खोल लेता हूँ। ऐसे हम रोटेट करेंगे तो खुल जाएगा इसका लॉक, तो ये ऐसे बाहर निकल जाएगा। और गाइस यहाँ पर नीचे मोटर का जो शाफ्ट कनेक्टर है इसको हम खोल लेंगे। इसका ऊपर और नट खोलना है आपको। तो मैंने दोनों ही खोल लिए थे, ठीक है। और यहाँ पर हमने थिनर ले लिया है, तो जहाँ पर हमारे होल हैं उसमें हम थिनर मार देंगे तो सही से ये खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ऐसे हमने थोड़ा होल्स में थिनर लगा लिया है। तो यहाँ पर मैंने सभी नट खोल लिए हैं बॉडी के। और गाइस काफ़ी जंग लग रही थी नट खोलने में, हमने सोल्डिंग मशीन का यूज़ किया है। सोल्डिंग मशीन जो होती है उसकी जो बिट है उसको हम नट के ऊपर रखेंगे तो गर्म होकर तुरंत ही खुल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसे आप यूज़ करके जल्दी से नट को खोल सकते हैं। गाइस ऐसे मैंने पूरी बॉडी को खोल लिया है। यहाँ पर वॉशर वाली मोटर, यहाँ पर ड्रायर मोटर, इसके मैंने तीनों स्क्रू को खोल लिया है। यहाँ पर हमारी मोटर बाहर आ चुकी है। यहाँ पर ये फ्री तो है काफ़ी। एक बार इसकी वाइंडिंग हमें चेक करना है, वाइंडिंग बर्नआउट है कि नहीं है। यहाँ पर ये ठीक है, यहाँ पर ये वायर ठीक है, गोल्डन दिख रहा है। पर गाइस यहाँ पर आप साइड में देखो एक बार, यहाँ देखो ये ब्लैक हो गया, यहाँ पर ये वाली कॉइल बर्नआउट हो चुकी है। तो गाइस ऐसे साफ पता चल रहा है, देख सकते हो पूरी काली हो चुकी है। और यहाँ पर ये गोल्डन भी अभी। गैस तो इस मोटर को हमें रिपेयर करवाना पड़ेगा। यहाँ पर इस मोटर को हम वाइंड करवा सकते हैं या फिर इस मोटर को हम नया लगा सकते हैं। यहाँ पर ये वाली मोटर ठीक है एकदम, ये बर्नआउट नहीं है, कहीं भी वाइंडिंग फुकी हुई नहीं है इसकी, तो इसको हम चेंज नहीं करेंगे। इसके बूसेस को चेंज करने की ज़रूरत है, मेरे को ऐसा लगता है। गैस यहाँ पर मैंने इस मोटर के कवर को खोल लिया है। यहाँ पर गैस आप देख सकते हो पूरी जल चुकी है कॉइल, यहाँ पर काला हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो, और यहाँ पर भी जली हुई कॉइल है। यहाँ पर गैस हमें इस मोटर को वाइंड करने के लिए देना पड़ेगा इस स्टेटर को 450 से 550 रुपये लगेंगे। वॉशिंग मशीन के मोटर में ज़्यादा पैसे चार्ज करते हैं। फिलहाल मैं गाइज़ मैं इस मोटर को वाइंडिंग पे डाल के आता हूँ। यहाँ पर गाइज़ आप नई मोटर ले सकते हो, 1800 तक की पड़ेगी, वो भी ठीक रहेगी, उसमें गारंटी भी आपको मिल जाएगी। गाइज़ तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। मिलते किसी नई वीडियो में, जब तक देखते रहें टेक हाईजैकर।